ये देखिए, आप कुछ क्लोज शॉट देखें, बिल्कुल घोड़े या गाय की तरह दिखाई देती है और काफ़ी बड़े साइज की होती है, काफ़ी ताकतवर होती है। तो ये भी अक्सर काफ़ी बड़े झुंड में या ग्रुप में रहते हैं और ये जब जाते हैं गांव वालों की फसलों को तो पूरी पूरी तबाह कर देते हैं। ये देखिए, और काफ़ी डरपोक से भी होते हैं, आप जितना इनके पास जाएंगे ये उतना ही आपसे दूर भागेंगे। ये देखिए, देखिए, देखिए।